आपदाम अपहर्तारम दातारम सर्वसंपदाम लोकाभिरामम श्री रामम भूयो भूयो नमाम्यहम। प्यारे मित्रों, जय श्री राम, जय माता दी। मित्रों, आज आपसे चर्चा करते हैं 24 जून 2026 दिन मंगलवार, बटुक भैरव जयंती पूजा का शुभ मुहूर्त और उपाय, इसी विषय पे करेंगे चर्चा। बटुक भैरव जयंती 2026 में 24 जून मंगलवार को मनाई जाएगी। सनातन धर्म में बटुक भैरव को भगवान शिव का सौम्य और बाल स्वरूप माना जाता है। पूजा और हवन का शुभ मुहूर्त 24 जून को सुबह 5:30 से दोपहर में 1 बजे तक रहेगा। मंत्र होता है ओम ह्रीम बटुकाय नमः। भोग में आपको क्या करना चाहिए? बटुक भैरव को अत्यधिक प्रिय वस्तु जो भोग में है वो है खीर, पूड़ी, मीठी रोटी, काले चने का भोग भगवान बटुक भैरव को लगाया जाता है। लाभ क्या होता है? भगवान बटुक भैरव की पूजा करने से जन्म कुंडली के अंतर्गत जो हमारे ग्रह हैं राहु और केतु, राहु और केतु की दोष यदि हमारी जन्म पत्रिका में है तो यह दोष भी समाप्त होते हैं। नकारात्मक शक्तियां जो हैं, ये नकारात्मक शक्तियां भी दूर हो जाती हैं। तो आपको मैंने बताया कि बटुक भैरव का जो पूजन है ये किस दिन करना है, क्या भोग लगाना है आपको। तो अधिक जानकारी चाहिए आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। किसी भी तरह का कोई पूजा पाठ यज्ञ अनुष्ठान से रिलेटिव जानकारी है तो भी आप बात कर सकते हैं। मैं पुनः मिलता हूं आपसे नए वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। जय माता दी, जय माँ गंगे।